वो रूठ जाते हैं हर बात पे मेरे, उनको तो बस एक बहाना चाहिए। वो रूठ जाते हैं हर बात पे मेरे, उनको तो बस एक बहाना चाहिए। दोस्त करीब नहीं आते आजकल, दोस्त करीब नहीं आते आजकल, सोचता हूँ अब मुझे नहाना चाहिए। जो बढ़ाकर धड़कने सांसों को तेज कर देती हो, जो बढ़ाकर धड़कने सांसों को तेज कर देती हो, यूं कैसे तुम जिंदगी को जिंदगी से लबरेज कर देती हो। तुम अरमानों की शजर पे आसमां से गिरती धूप, शजर होता है वृक्ष पेड़। तुम अरमानों की शजर पे आसमां से गिरती धूप, मैं इस जमी पे पड़ता साया, इस धूप छांव की फुगरी ने जिंदगी का मरकज बनाया। मरकज है केंद्र बिंदु। तुम अरमानों की शजर पे आसमां से गिरती धूप, मैं इस जमी पे पड़ता साया, इस धूप छांव की फुगरी ने जिंदगी का मरकज बनाया। इसी मरकज को बनाए रखने की कोशिश दोनों की जारी, मगर नजरिया दोनों का जुदा जुदा, शायद इसीलिए हम अपनी जगह बदलते। कभी मेरा नजारा तुम्हें दिखे, कभी तेरा नजारा मुझे, घूमते जाते घूमते जाते, रुकने का नाम न लेते, सदियों से सदियों तक, जब तक न रोके खुदा। खेल खत्म होने की लंबी सीटी न बजे तब तक, हर त्योहार तुम्हारी याद दिलाती है, दिलाता है, हर त्योहार तुम्हारी याद दिलाता है, कभी हंसाता है तो कभी रुलाता है। संक्रांति के दिन नदिया के किनारे जो बाजरी की रोटी खाई थी, जुबां पर जायका अब भी है, और जो हम पतंगे उड़ाया करते थे, हर बार तुम ही जीता करते थे, और गुस्से में कितनी ही पतंगे मैंने फाड़ डाली थी। युगादि के मेले में साथ में कितने खिलौने खरीदे थे हमने, क्या याद है तुम्हें। होली के दिन रंग खेल कर लौटते तो कोई पहचान नहीं पाता था हमें, काम दहन के बाद काम का सर दाहिनी तरफ गिरने पर इस साल बारिश अच्छी होने की खबर लेकर आते, और सावन के महीने में जो काली मिट्टी से बैल और नाग बनाते, सारे कपड़े मैले हो जाते। और क्या याद है वो बड़े बरगद के पेड़ का झूला, वो झूला कभी फिर से झूला है तुमने। दशहरे में सोना बांटने घर घर जाते, हर किसी से कितना प्यार पाते, शरद पूर्णिमा पर जब फसलों की पूजा करते, कितने चिड़ियों के घोंसले घर ले आते, खेत के कुएं में कितने गोते लगाते, दिवाली की मिठाइयां, पटाखे, फुलझड़ियां, कितनी रोशनी थी, कितनी खुशियां थी। कहाँ हो दोस्त तुम, किसी अजनबी देश में लैपटॉप लेकर घूम रहे हो, याद है तुम्हें सब कुछ या धीरे धीरे भूल रहे हो। कुछ दिन छुट्टी तो लेकर आ जाओ इस संक्रांति पर, फिर से मनाते हैं त्योहार दोस्ती का, अपने बेटे को भी साथ ले आना, अब तो मेरी बेटी भी पतंग उड़ाने लगी है।